देखो, मैं अकेला हूँ। मेरे आसपास कोई नहीं है। ये है जो है। जिंदगी में कभी कभी लोग आपके आसपास नहीं होते। आपको सहारा देने के लिए वो आपके पास नहीं होते। आपको आगे बढ़ाने के लिए वो आपके पास नहीं होते। आपकी खुशी मनाने के लिए वो आपके आसपास नहीं होते। आपके लिए ताड़ी बजाने के लिए कभी कभी ये सब आपको खुद ही करना पड़ता है, जैसे अभी मैं कर रहा हूँ।